हेलो दोस्तों, ये को मैं खिलौने लेके आया। चलो दोस्तों, ये को हमारे साथ ढेर सारी गाड़ियाँ हैं। चलो दोस्तों, हम इधर से एक गाड़ी उठाते हैं, हम फ्लक्स में ले जाते हैं। ये मैंने गाड़ी ले ली दोस्तों। ये देखो दोस्तों, अभी सिग्नल लाल हो गई है। हाँ, इसमें साल अभी भी पड़े थे बाबा, ये खुलता जा रहे दोस्तों। चलो अब हम अंदर पहुंच गए। अब ये देखो दोस्तों, हमारा डोनट यम्मी यम्मी बहुत मजेदार था। ये देखो दोस्तों, ये हमारी गाड़ी बड़ी बड़ी। अब ये जाइए दूसरे बिल्डिंग पे। तेरी ख्यालों में मेला टमाटर क्या बना रहा है? मैं इस पे डोनट बना रहा हूँ। देखो दोस्तों, बनाएंगे डोनट। देखो दोस्तों, हमारी दूसरी नंबर पे पहुंच गई है। इतने पालते हैं ये ताला। ये देखो दोस्तों, हमारी अब गाड़ी दूसरा पर उड़ान पार जा रहा है। मैं इस कार को फेंक दूंगा। छोटा मैं एक मिला क्या पाँच देते। ये देखो दोस्तों, हमारी कार पहुंच गई दूसरे नंबर पे। अरे नहीं, हमें ये नंबर नहीं पसंद आया। देखो दोस्तों, हमारी दूसरी नंबर पे पहुंच गई है। देखो दोस्तों, हमारी पहले नंबर पे पहुंच गई। देखो दोस्तों, हमारी बेटा ये कंस्ट्रक्शन वाला ट्रेन है वो इसमें गाड़ियाँ भी पूरी आती हैं। चलो खड़ा दो और कंस्ट्रक्शन क्या है ये? कतले आ रही आते मिट्टू आते कतले होता थे। देखो दोस्तों, मैं पानी लेके आया हूँ। मिट्टी तो निकालते ना हटते हटते बाबा पानी आ रहा है। मेरा टमाटो वो मैंने खुद लिया था। चलो दोस्तों, हमें ऐसा पसंद नहीं आना। नहीं क्या चीज है? मिट्टी। चलो दोस्तों, मैं ओवन में गरम करके आ गया। देखो दोस्तों, हमारा डोनट देखो। ये हमारा डोनट वापस कर लो। हमारा डोनट वापस कर लो। क्या निकाले कचरा दिखाओ। हाँ अंदर आओ। इधर आ जाए। कतली निकले, कतला निकले। हाँ आओ।
जरा। देखो दोस्तों, हमने पानी ले लिया।